हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने वाला हेल्दी काढ़ा। ये काढ़ा आपको गले की सारी प्रॉब्लम से छुटकारा देगा। सर दर्द, खांसी, जुकाम में बहुत राहत देता है। इसमें बहुत ही एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बहुत मजबूत कर देता है। इसे हम सुबह शाम अगर लेंगे तो हमारी सर्दी, जुकाम, खांसी में बहुत ही राहत मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने वाला हेल्दी काढ़े की रेसिपी। मैंने एक भगोना लिया है, उसके अंदर 4 कप पानी डाल रही हूँ। आप जितने कप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से पानी डाल दीजिए। मैं 4 लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें 4 कप पानी डाला है। अब गैस को ऑन कर देंगे। इसके अंदर मैंने 2 इलायची डाली है, 4 लौंग लिए हैं। लौंग हमें जिसके अंदर ऐसे फूल होते हैं हमें वो वाला लौंग डालना है। अब हम इसके अंदर 4 लौंग डाल देंगे। इसके अंदर मैंने एक टुकड़ा दालचीनी का डाला है और 8 से 10 मैंने तुलसी के पत्ते लिए हैं, उसको ऐसे हम टुकड़े करके डाल देंगे, जिसकी वजह से इसका तुलसी के अंदर का जो स्वाद होता है वो अच्छे से पानी के अंदर घुल जाए। 2 तेज़पत्ता डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, 1/4 चम्मच मैंने काली मिर्च डाला है, आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे, आधा चम्मच मैंने इसमें सूखा हुआ अदरक डाला है जिसे हम सौंठ भी कहते हैं, और इसमें मैंने 4 चम्मच गुड़ डाला है। डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस को हमें अभी हाई पे रखना है, जो हमारा काढ़ा है वो अच्छे से उबल जाए। देखिए हमारे काढ़े में उबाल आ चुका है। इसे मैं 3 से 4 मिनट तक अच्छे से उबालूंगी कि जो हमने इसके अंदर काली मिर्च, इलायची, लौंग, तेज़पत्ता ये सब कुछ डाला है, ये आके सारे गुण इसके अंदर अच्छे से आ जाएंगे। इसे उबालते मुझे 4 से 5 मिनट हो चुके हैं। अब मैंने गैस को बंद कर दिया है। इसके अंदर मैं 1 नींबू का रस डाल रही हूँ, जिससे इस काढ़े का स्वाद भी बहुत टेस्टी लगेगा। हमारा काढ़ा बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसे एक जार के अंदर ट्रांसफ़र कर रही हूँ। इस काढ़े को हमें गरम गरम ही पीना है, चाय के जैसे, तभी इसका पूरा फ़ायदा मिलेगा। आप इस काढ़े को बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही हेल्दी काढ़ा है। आपको सर्दी, जुकाम, बुखार सभी तरह के वायरल से ये आपको बचाएगा। काढ़ा 100% फ़ायदा करता है। आप इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। अपने घर में सेफ रहिए और स्वस्थ रहिए। अगर ये काढ़ा पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।